गाइस सब लोग चले गए मुझे छोड़ के, मेरी हिम्मत नहीं हो रही है गाइस। गाइस यहाँ पे सुबह के 4:30 बज गए और यहाँ पे देखिए कितना उजेला, पूरा दिन निकल आया है। और यहाँ से हमारा व्यू देखिए ये, आहा ये देखिए ऊपर आपको दिख रहा होगा स्नो का पहाड़, माउंटेन ना, नहीं दिख रहा है क्या? इधर ही है, हल्का हल्का दिख रहा है यहाँ से, बाहर से दिखेगा वो। ये है रिवर, ये भी टिस्टा है, रिवर टिस्टा क्या बह रही है बर्फीले पानी के साथ। यहाँ अभी सब उठ गए कि नींद हो गई है, 6 बजे हम लोगों को यहाँ से रेडी होके निकलना है। उधर जाना है ना माउंटेन पे, स्नो के पास। बर्फ में खेलेंगे। ये देखिए वीडियो। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पांडे फैमिली ब्लॉग्स। तो आज हम लोग हैं लाचून में, और आपने कल का ब्लॉग देखा होगा शायद, अगर नहीं देखा है तो। कल हम लोग गैंगटॉक से लाचून आए थे और यहाँ पे एक नाइट स्टे किए थे, और अब हम लोग सुबह 4 बजे उठे थे और रेडी हो चुके हैं। कितना बज रहा है? 6 बजे। हाँ 6 बजे। तो अभी 6 बजे हम लोग निकलने वाले हैं, और यहाँ पे गाइस 7 डिग्री टेम्परेचर चल रहा है। डिग्री टेम्परेचर, हम लोग पूरे बर्फ में हो गए हैं, और हम लोग ट्यूनिंग भी हो गए हैं बर्फ से। हाँ 7 डिग्री चल रहा है, बहुत ठंडी लग रही है गाइस। और अभी हम लोगों की गाड़ी आने वाली है, तो हम लोग निकलेंगे। कहाँ के लिए निकलेंगे अभी हम लोग? युमथांग वैली और हॉट वाटर स्प्रिंग और 0 पॉइंट में बर्फ होने वाला है, तो बहुत मजा आने वाली है, तो बने रहिए ब्लॉग में। और व्यू आपने देखा होगा, अभी बच्चे ने दिखाया है, बर्फ ही बर्फ है पहाड़ पे, बहुत मजा आ रहा है। चले, बाकी के लोग हो गए तैयार? हाँ दे आर रेडी। दिखाते हैं बाकी के क्या कर रहे हैं। हो गए रेडी आप लोग? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। आज अनिल जी का जन्मदिन है, उसी उपलक्ष्य में हम लोग जल्दी उठ गए हैं, 4 बजे उठ गए थे। फुल्ली एक्साइटेड है बर्फ में, बहुत अच्छा एटमोसफियर है। 60 डिग्री में हम कभी नहीं आए थे। लाइफ में हमारा सबसे पहला एक्सपीरियंस है कि हम 4 डिग्री और 5 डिग्री में ट्रैवल कर रहे सही हैं। में बाहर एकदम फॉग है गाइस, 3-4 कुछ नहीं दिख रहा है, फुल फॉग है, फुल फॉग। ये देखिए, आपको कुछ दिख रहा है? पूरा कोहरा है, ये देखिए पूरा माउंटेन पे फॉग ही फॉग जमा हो गया है और कुछ नहीं दिख रहा है। ये देखिए बर्फ दिख रही होगी आपको, निकू ने दिखाया वो। स्नो गाइस, 7 डिग्री है गाइस। ये देखिए फॉग दिख रहा है। आहा, अभी इनका अनिल भाई का दरवाजा तो बंद है, ये लोग रेडी नहीं हुए हैं, बहुत ठंडी लग रही है। इधर क्या हो रहा है? और सब लोग हो गए रेडी क्या? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा है। हाँ ठंडी में अचानक से फॉग हुआ ना, अभी तक दिख रहा था। ये देखिए इनके रूम से व्यू, बट आपको कुछ दिखेगा शायद तो। ये देखिए, ओहो पूरा फॉग ही फॉग है।
वाओ, बहुत अच्छा नज़ारा है गाइस। बाबू बाबू सोया है। बाबू सोया है अभी तक। हो ये देखो, सोया है। हम लोग 4 बजे से उठ गए हैं। मैं 3:30 बजे बारिश हो रही थी। 4 बजे उठे, नींद ही खुल गई। कितनी कॉफी सुबह वॉफी ही बना हो के जाती पी। है। हाँ, अच्छा। और जल्दी उजला होता है, वही देख रहे हम लोग बाहर पूरा उजला। अभी 4 बज रहा है अभी से। तो उजेड़ा और बारिश हो रही थी। हाँ यार, वो इसके साथ नाश्ते के साथ चाय कॉफी देने वाला था ना। हाँ, नाश्ता हमारा रास्ते के लिए पार्सल हो चुका है। ये हमारे पैकेज में इंक्लूडेड था रूम के साथ ब्रेकफास्ट। वेरी गुड गाइस, एवरीवन। बिना कॉफी भी कैसा लग रहा है? आ गए हम लोग कॉफी पीने के लिए। कैसी कॉफी? बढ़िया। गरम गरम। वो लड़की देखो तुमको कैसे देख रही है। क्या हुआ? के है हैप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे। आज मेरी तरफ से सबको गोला मार दी। सब लोग कमेंट्स में बर्थडे हैप्पी बर्थडे विश कर दीजिए। हैप्पी बर्थडे। पिया कॉफी? हाँ, गणपति पप्पा। आपको सचिन भाई वाले का फोन है। तो सकाळीच गेले। Wow, what a fog. मेरे जाम हो। आगे भाग रहे। ये परेड होती है क्या उनकी? फिर ठीक है, अब हालत खराब है ना। एक तो ऐसे जुल के भाग रहे हैं। बाप बाप। टाइम पे नहीं पहुंचे ना तो डबल भागना पड़ेगा, मालूम है। भला करे। तो रात को लाइट, सुबह लाइट नहीं थी ना, इसके लिए। लाइट भाई सब 10 मिनट गई और उसको मैं तुरंत फोन किया, बोला बैकअप सर चालू कर रहा हूँ। चालू तो ठंडी की वजह से चालू नहीं हो रहा बोलते। ये पूरा अच्छा, ये पूरा रास्ते पे आ गया। ये रास्ता कैसा है? डेंजर। बाढ़ आई थी तब से हुआ है। बाढ़ आई थी तब से हुआ नहीं, है। अभी हुआ है शायद ये, इसलिए जेसीबी अभी आकर रुका है। नहीं रन कभी जैसे ले रही। इसलिए बर्फबारी होती ना तो बंद कर देते रास्ता। हाँ। तो भाई स्वर्ग है, स्वर्ग। ऐसे लग रहा है एप्पल लगे जैसे दूर से। वीडियो में ना ऐसे लग रहा है एप्पल लगे लाल। लेकिन जी यहाँ पे एप्पल नहीं होता ना। पहले होता था, अभी नहीं। अब नहीं होता। बर्फ से खेती कर छोड़ दिया। पहले उतना यहाँ पे टूरिज्म नहीं था। हाँ हाँ। सब टूरिज्म के पीछे है, यहाँ का जो लोकल है ओके। तो वहाँ पे उन लोगों का तो एप्पल की तरफ ध्यान नहीं गया। पूरा रेड रेड फ्लावर्स से भरा हुआ रास्ता। हाँ, ऐसा लग रहा है स्वागत के लिए बिछाए गए हमारे। जैसे एंट्री किया ना आगे, ऐसी साइड में बर्फ दिखी और गाड़ी रोकने के लिए बोल रही है ऐसी बर्फ पे, और खेल रहे उस पे बच्चे। बोला अरे हा घाणेरडा बर्फ आहे, पूर्ण चॉकलेटी झालंय। चला पुढे दाखव तुला एकदम पांढरा शुभ्र। इधर आगे ये पहाड़ी के बच्चे कभी किधर गए नहीं। जरा खोलो खिड़की।
गाइस क्या व्यू है, वाओ। बर्फ से ये हो गया है, पानी पूरा ये हुआ है, जम गया है। गाइस अभी हम लोग आ गए जैकेट्स और ये गमबूट्स लेने के लिए। सब लोग देखिए ये दुकान है यहाँ पे। स्नो में जाने के लिए अलग से गमबूट और ये सब ग्लव्स लेना पड़ेगा, ये सब नहीं चलेगा उधर, नॉर्मल शूज गीले हो जाएंगे। ये मिस्टी के जूते, ये मेरे जूते। हाँ वो आंटी को बोलना जैकेट लेने को। थोड़ा लूज है। चलो हम लोग सब रेडी हो गए एकदम, जैकेट विकेट पहन के, गमबूट पहन के जाएंगे अभी बर्फ में खेलने जाएंगे। ऐसे मम्मा के नाक में फेंक देंगे। हाँ? ये क्या हुआ? हाँ, बर्फ निकालेंगे ऐसे मम्मा के नाक में से घुसेड़ी। ये भी सब तैयार हो गए इधर, रेडी मम्मा के ऊपर बर्फ रेडी स्टडी गो। बोला ना मैंने, टोको मत मेरे को, टेंशन होता है। निकालो इसमें से क्या, रेडी स्टडी गो। इसको दो। भोले बाबा की जय। बर्फ पास में आ गई है। यस, अभी तक ऊपर ऊपर दिख रही थी। सब आर्मी के बंकर्स बने हुए हैं। गाइस पहुंच गए हम लोग, लेकिन हालत खराब हो गई है। देखिए मैं कपूर लेके बैठी हूँ, मैं सांस प्रॉब्लम हो रहा है, और बाकी यहाँ पे सब लोग बैठे हुए हैं। ऑक्सीजन ही नहीं आ रही है, बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा है। बैठे हुए हैं। तो अच्छा लग रहा है, जरा तप रहे मस्त। देखिए सब कॉफी पी रही हूँ। कॉफी पी लिया है, देखिए मिष्टी, बाकी बाहर खड़े लोग। मैं तो कपूर सूंघ रही हूँ गाइस। हम दोनों आ चुके हैं
और बड़ा ही चक्कर सा फील हो रहा है। बहुत ठंडा मौसम बहुत ठंडा मौसम है, बर्फ है। 0 पॉइंट इसे कहते हैं क्योंकि चाइना बॉर्डर से टच है। और बाकी सबको बिठा दिया है, सबकी हालत खराब है। सबकी हालत खराब है अभी। पापा मैं आपको बोला क्लिप बंद करो फिर से चालू। दीदी ने कुत्ता उठाया। गाइस हम लोग आ गए हैं अभी 0 पॉइंट में। सबकी हालत खराब हो गई है, सांस लेने नहीं हो रहा है। लोगों ने कपूर लिया है, वो तो बैठ गई है घर उधर हीटर के सामने। मिष्टी को छोड़ दिया है, छोटे बच्चों को बड़ी तकलीफ है। मैं भी थोड़ा चक्कर सा आ रहा है, इसलिए आप जब भी आइएगा पॉपकॉर्न, चॉकलेट्स, कपूर ये ज़रूर रखिएगा। युद्ध मारो। बाबा पापा फेंको एक दूसरे के ऊपर। गाइस ढक लो इसको, ढक लो। You can see these dogs. The dogs. क्यों भटक रहे हो भाई? उसको परेशान कर रहे हैं। What happened? Oh, तो नहीं, भिड़ो नहीं। रोलर कोस्टर। Amazing. चढ़ते चढ़ते आदमी खिसक जाता है। यहाँ पे फोटो शूटिंग चालू है और ये खूबसूरती बर्फ ही बर्फ है यहाँ पे और इतना ठंडा लग रहा है, परेशानी हो रही है। यहाँ पे ऑक्सीजन लेवल बहुत कम है। नया रोलर कोस्टर बना दिया। बहुत बर्फ लिया है। मेरे तो कपड़े में बर्फ घुस गई है, इतना ठंडा लग रहा है, पिघल गई पूरी। जूतों में घुस गई है। यही से देखिए गाइस, सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही है, इसलिए मैंने कपड़े लिए। बर्फ में जाने की हिम्मत नहीं हो रही है। उतरते ही मुझे एकदम से ब्रीदिंग प्रॉब्लम होने लगी है। बोलते निकू, गंदी बात है। गाइस सब लोग चले गए मुझे छोड़ के, मेरी हिम्मत नहीं हो रही है गाइस। कपूर सुन रही हूँ। स्टार्ट। और ये बन चुका है स्टैंड ट्रिपॉड।